साउंड इफेक्ट्स कितना इंपॉर्टेंट है इन रोस्टर से पूछिए जो महीने का लाखों रुपए छापते हैं। गाइज आप इमेजिन कीजिए एक मूवी हो जिनमें साउंड इफेक्ट्स ना हो। तो गाइज आज हम आपको एक ऐसे वेबसाइट बता रहा हूँ mindspace.com, जहाँ जब आप जाइएगा इस पे तो आप इसके बटन पे टच करके आप इसके साउंड को आसानी से सुन सकते हैं और यहाँ आपको बहुत सारे ट्रेंडिंग अलग अलग ऑडियो मिल जाएंगे जिसे आप आसानी से डाउनलोड करके आप अपने रील्स में, यूट्यूब के वीडियोज में यूज करके आप इन्हीं के तरह महीने का लाखों रुपए छाप सकते हैं। तो गाइज आप इस वीडियो को सेव कर लें